العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، وصلى الله على النبي الكريم وعامة المشائخ على جواز مسح عصابة المفتسد، وأما الموضع الظاهر من اليد ما بين العقدتين من العصابة فالأصح أنه يكفيه المسح، إذ لو غسل تبتل العصابة وربما ينفذ البلة إلى موضع الفصد، ويشترط الاستيعاب في مسح الجبيرة والعصابة في رواية الحسن عن أبي حنيفة وهو المذكور في الأسرار، وعند البعض يكفي الأكثر. عزیز طلبہ اکرام، حجامہ جسے عربی میں فسط لگانا کہتے ہیں، اس مقام پر جو جبیرہ اور پٹی رکھی جاتی ہے اس کے مسا کے مسائل مختلف شکلوں میں ہمارے سامنے آئے. اکثر مشائخین مفتسد پچنا لگانے والے کی عصابہ پر مسا کے جواز کے قائل ہے، یعنی اکثر حضرات کا یہ ماننا اور کہنا ہے کہ مفتسد پچنا لگانے والا زخم آلود جگہ پر جو عصابہ باندھے اس پر مسا جائز ہے. یہ بات اس لیے کہی جا رہی ہے کہ بعض حضرات کے نزدیک، جیسا کہ کل والے سبق میں ہم نے پڑھا کہ بعض حضرات عصابہ پر مسا کے جواز کو نہیں مانتے، اس کے قائل نہیں ہیں، بلکہ وہ کہتے ہیں خرقہ پر مسا درست ہے، عصابہ پر نہیں، کیونکہ خرقہ یہ بدل ہے غسل کا نہ کہ عصابہ. وَأَمَّا الْمَوْضِعُ الظَّاهِرُ، اب رہی بات ہاتھ کے پٹی کی دو گروہوں کے درمیان، ہاتھ کی کھلی جگہ. وَأَمَّا الْمَوْضِعُ الظَّاهِرُ مِنَ الْيَدِ مَا بَيْنَ الْعُقْدَتَيْنِ مِنَ الْعِصَابَةِ. عقدتین اس کا تثنیہ ہے، فارسی میں گرہ کو کہتے ہیں، جس کو ہم اردو میں گانٹھ لگانا کہتے ہیں. پٹی کی دو گرہوں اور دو گانٹھوں کے درمیان ہاتھ کی کھلی جگہ، دو گرہیں اور دو گانٹھیاں جب لگائی جائیں تو ہاتھ کا وہ حصہ جو کھلا رہ جائے، جہاں پٹی نہ ہو، عصابہ نہ ہو، اس پر مسا کرنا کافی ہے یا اس کا غسل ضروری ہے؟ تو شارح وقایہ نے فَالْأَصَحْ أَنَّهُ يَكْفِيهِ الْمَسْحُ فرمایا کہ اصح اس قول اس سلسلے میں یہی ہے کہ ہاتھ کی اس کھلی جگہ جہاں دو گرہیں لگائی جاتی ہے اور ہاتھ کا کچھ حصہ کھلا رہ جاتا ہے، اصح قول اس سلسلے میں یہ ہے کہ وہاں مسا کر لینا کافی ہے. آگے اس کے عصا ہونے کی علت بیان فرمائی، اذ لو غسل تبتل العصابۃ، کیونکہ اگر اس ہاتھ کے اس کھلی جگہ کو، کھلے حصے کو اگر دھوئیں گا تو عصابہ تر ہو جائیں گی پانی سے، وربما ينفذ البلۃ الى موضع الفصد، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ تری اور پانی کا گیلا پن موضع فصد حجامہ اور پچنا لگانے کے مقام تک پہنچ جائے، جو نقصان کا باعث بن سکتا ہے. اس لیے ایسا ہی ہے کہ اس پر، اس کھلی جگہ پر، اگرچہ کہ اس کھلی جگہ پر عصابہ نہیں، لیکن پھر بھی اس کھلی جگہ کا مسا ہی کافی ہے، کیونکہ خطرہ اور اندیشہ ہے کہ پانی موضع فصد تک پہنچ جائے گا. وَيَشْتَرِطُ الْإِسْتِعَابُ،
अब ऐसा कौल कहा तो इसमें इशारा इस बात की तरफ है कि इसमें इख्तिलाफ है। चुनांचे एक कौल के मुताबिक उस खुली जगह को, हाथ की उस खुली जगह को धोना वाजिब है, जैसा कि अल खुलासा में मौजूद है। आगे फरमाया व इश्तरीतुल इस्तियाब फी मसल जबीरा वल इसाबा फी रिवायतिल हसन अन अबी हनीफा रहिमहुल्लाह। जबीरा का मसा हो या इसाबा का मसा हो, इमाम हसन इब्ने ज़ियाद रहमतुल्लाह अलैह की एक रिवायत जो उन्होंने इमाम अबू हनीफा से नकल की है, उसमें यह है कि इस्तियाब शर्त है मसा अल जबीरा का और मसा अल इसाबा का, इस्तियाब की उन्होंने शर्त लगाई है। लेकिन आगे मुसन्निफ ने एक कौल और ज़िक्र फरमाया है, व इन दल बाजी यकफिल अक्सर, बाज़ हज़रात के नज़दीक मसा अल जबीरा और मसा अल इसाबा में अक्सर हिस्सा का मसा कर लेना काफ़ी है, इस्तियाब यानी कुल जबीरा और कुल इसाबा का मसा शर्त नहीं है। साहिब कंज़ ने अलकाफ़ी में अक्सर वाले कौल को सही करार दिया है और वजह उसकी ये बयान की है कि अगर इस्तियाब की शर्त लगाई जाए कि पट्टी के तमाम अज्जा तक पानी का पहुंचाना ज़रूरी हो, तो इस सूरत में पानी की जो रुतूबत है ज़ख्म तक भी सरायत कर जाएगी, जो ज़ख्मों के लिए नुकसानदेह है। और जबीरा पर मसा के जवाज़ की बुनियाद ही हरज है कि ज़ख्म तक पानी ना पहुँचे, क्योंकि पानी ज़ख्म को नुकसान देगा या उसके अच्छा होने में ताखीर और देर लगेगी, तो इस सूरत में भी वो हरज मौजूद है जब उसको उसमें इस्तियाब की शर्त लगाई जाए कि हर हर जुज तक पट्टी के पानी अगर पहुँचाना शर्त हो तो लाजमी बात है कि रुतूबत जो है हजामा और ज़ख्म की जगह तक पहुँचे, जो नुकसान का ज़रिया बने। इसलिए साहिब कंज़ों ने अक्सर वाले कौल को सही करार दिया है और इस्तियाब की शर्त वाला जो कौल है और जो रिवायत है इमाम हसन इब्ने ज़ियाद की है, और यही रिवायत और यही कौल यानी इस्तियाब वाली बात काजी अबू ज़ैद अद्दबोसी रहमतुल्लाह अलैह की किताब अल असरार में भी मस्कूर है। वहुवल मस्कूर फिल असरार, ये असरार जो है किताब है जिसके मुसन्निफ काजी अबू ज़ैद अद्दबोसी है, उसमें भी इस्तियाब वाली बात मौजूद है। साहिब इनाया ने ज़िक्र किया है कि मसा अलल जबीरा, मसा अलल रास और मसा अलल खुफ, फ़र्क क्या है कि आखिर ज़िक्र यानी मसा अलल जबीरा, मसा अलल रास और मसा अलल खुफ, ये आखिर के जो दोनों हैं में अक्सर की शर्त तो नहीं है इसमें, यानी सर का मसा किताबुल्ला से मशरू हो और उसमें बामहल पर दाखिल हुई है, वम सहू बिर ऊसिकुम में, तो जिसमें बाज़ियत का मफहूम पहले ही मौजूद है बाकी वजह से, और मौज़ों पर मसा अगर किताबुल्ला से मशरू माना जाए तो उसका हुक्म मातूफ अलैह वाला है, मातूफ अलैह वाला यानी जो सर के मसा में बाज़ियत का मफहूम है वही बाज़ियत का मफहूम व अर्जुलिकुम रा के कसरा के साथ अगर पढ़ा जाए तो उस सूरत में बिरूसिकुम पर उसका अत्फ होगा, तो जो मफहूम बाज़ियत का मसह रास में है वही हुक्म मसह खुफ़ैन में भी होगा, बाज़ खुफ़ैन का मसा करना। और अगर मसा अलल खुफ़ की मशरूइयत को हदीस पाक से साबित माना जाए जैसा कि यही मौजूद है तो उसमें बाज़ का मसा वाजिब किया गया है, जबकि जबायर और जबीरा पर मसा की मशरूइयत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस से साबित है जिसमें बाज़ियत का मफहूम नहीं मिलता है। अलबत्ता
दफ़े हरज के लिए कलील को साबित किया गया, कलील साबित हो गया यानी कम मिकदार साबित हो गई। हासिल ये है कि मसा अलल जबीरा में अक्सर हिस्से का मसा काफ़ी है, इस्तियाब ज़रूरी नहीं है। आगे फरमाया वैज़ा मसहा सुम्मा नज़अहा सुम्मा आदहा फ़अलैहि अन युईद अल-मसहा, जब कोई जबीरा को पर मसा करे फिर उसे उतार ले फिर मसा का एयादा करे, सुम्मा आदहा, मसा का एयादा नहीं बल्कि जबीरा और एसाबा को दोबारा पहन ले, फ़अलैहि अन युईद अल-मसहा, तो अब उस पर लाजिम है कि वो मसा का एयादा करेगा, दोबारा मसा करेगा। व इल्लम युईद अज़ाहू, और अगर मसा का उसने एयादा ना भी किया तो ये भी उसी के लिए काफ़ी है। यानी एक आदमी ने मसा पर जबीरा पर मसा किया फिर उसे उतारा, फिर मसा जबीरा को या इसाबा को फिर दोबारा ज़ख्म वाले हिस्से पर रख लिया, पहन लिया, तो उसे एयादा मसा करना चाहिए, और अगर नहीं किया तो भी काफ़ी है, ये फरमा रहे हैं। इसलिए कि जबीरा का साकित होना यानी गिर जाना और सेहत के बाइस उसका उतर जाना दरअसल नाकिज़े मसा है। और उसके अलावा सूरत में चूँकि आजीज़ी मौजूद है यानी अगर पट्टी और जबीरा ज़ख्मों के दुरुस्त और सही होने के बग़ैर अगर गिर जाए तो चूँकि आजीज़ी मौजूद है, उज़्र मौजूद है, इसलिए मसा नहीं टूटेगा। लिहाजा महज उतारने से दोबारा मसा करना और उसके नीचे का हिस्सा धोना लाजिम ना होगा। इसी को कहा वइल्लम युईद अज़ाहु, अगर एयादा मसा ना भी करे तो काफ़ी है, इसलिए कि उसका उतारना उज़्र के मौजूद होने की सूरत में है, ज़ख्म अभी भरा नहीं, दुरुस्त नहीं हुआ है, तो आजिज़ी और उज़्र मौजूद है, इसलिए उतारने से दोबारा मसा लाजिम नहीं होगा। वैज़ा सकतत अनहा फबद्दलहा बिलुख्रा, मज़ीद इसाबा और जबीरा के मसाइल को बयान करते हैं, और जब इसाबा को गिर जाए ज़ख्म से फबद्दलहा बिलुख्रा फिर उसने दूसरी इसाबा और पट्टी बदल ली, फल अहसन इयादतुल मसह, तो अहसन और बेहतर यही है कि नई पट्टी और इसाबा पर मसा का इयादा कर ले। वइल्लम युईद अज़ाहु, यहाँ भी वही बात कि अगर इयादा मसा नहीं किया तो भी काफ़ी है। वला यश्तरी जो तसलीस व मसहिल जबायर, जबायर और पट्टियों पर मसा में तसलीस शर्त नहीं है, यानी तीन तीन मरतबा मसा करना शर्त नहीं है, बल यकफी ही मरतन वाहिदतन, बल्कि जबीरा पर एक मरतबा मसा कर लेना काफ़ी है। वहुवल असह, और यही कौल ज़्यादा सही है। इसमें इस बात की तरफ इशारा है कि बाज़ मशाइख का ये कौल है कि मसा अलल जबीरा में तकरार शर्त है, यानी तीन मरतबा, गालिबा उनके कौल की बुनियाद और वजह यह हो सकती है कि मसा अलल जबीरा ये गसलों के चूँकि कायम मकाम है, और वज़ू में जिन आज़ा को धोया जाता है उसमें तसलीस मसनून है, लिहाजा मसा अलल जबीरा में भी तसलीस होना चाहिए। लेकिन मुसन्निफ़ शरे वक़ाया ने फरमाया कि ऐसा ये है कि एक मरतबा मसा काफ़ी है। वजह उसकी ये है कि अगर पट्टी और इसाबा पर तीन मरतबा मसा को अगर मसनून करार दिया जाए या लाजिम करार दिया जाए तो इस सूरत में वही बात होगी कि पानी की जो तरी है और रुतूबत है वो पट्टी में सरायत करके ज़ख्मों के हिस्से तक फसद के मकाम तक पहुंच जाएगी, जिससे ज़रर और नुकसान का ख़तरा लाहिक हो सकता है। इसीलिए
जो हजरात तसलीस के कायल है, तीन मरतबा जबीरा पर और एसाबा पर मसा के कायल है, वो हजरात भी ये बात कहते हैं कि अगर ज़ख्म सर पर हो और सर पर उसने पट्टी बांधी हो, एसाबा बांधी हो, तो वहाँ तकरार शर्त तो नहीं है। और इल्लत यहाँ वही है उनके नज़दीक जो हमने आम जबीरा और एसाबा के सिलसिले में बयान की कि ज़ख्म तक पानी सरायत करने से बहुत ख़तरा और नुकसान का ज़रिया बन सकता है। इसलिए वो हजरात भी सर के ज़ख़म के सिलसिले में वही बात कहते हैं कि तकरार शर्त तो नहीं है। वयजीब अन युअलमा अन्न मसहल जबीरति युखालिफु मसहल खुफ्फ़ फी अन्नहु यजूज़ु अला हदसिन वला युक़द्दरु लहु मुद्दतुन वइज़ा सक़तत ला अन बुरइन ला यबतुलु वइन सक़तत अन बुरइन यजीबु ग़स्लु ज़ालिकल मौदई ख़ासतन। अज़ीज़ तलबा इकराम, वयजीब अन युअलमा से मुसन्निफ़ शरहे वक़ाया मसा अलल जबीरा और मसा अलल खुफ के चंद फ़ुरूक को बताना चाह रहे हैं। वैसे तो मालहू व मा अलैहा पर गौर करने से बहुत सारे फ़ुरूक वाज़े होते हैं, जिनमें से मशहूर जो फ़ुरूक है दोनों मसा के सिलसिले में, मुसन्निफ़ ने उनमें से सिर्फ यहाँ चार को बयान फरमाया है। पहला फ़र्क ये बयान किया मसा अल जबीरा और मसा अल खुफ़ का, यजूज़ु अला हदसिन वला युक़द्दरु लहु मुद्दतुन, के जबीरा के मसा में जबीरा को तहारत कामिला की हालत में पहनना शर्त नहीं है। जबकि हम पढ़ चुके हैं कि मसा अल खुफ़ैन में खुफ़ैन को तहारत कामिला पर पहना हुआ होना ज़रूरी है हदस के वक्त। ये बुनियादी फ़र्क है। दूसरा फ़र्क है जबीरा पर मसा मुअक्कत नहीं है, यानी किसी ख़ास मुद्दत तक के लिए जबीरा का मसा नहीं है, बल्कि उस वक्त तक एसाबा और जबीरा पर मसा जायज़ है जब तक ज़ख्म अच्छा होकर पट्टी और एसाबा गिर ना जाए और हरज ख़त्म हो जाए। जबकि हम जानते हैं कि मौज़ों पर मसा मुकीम के लिए एक दिन और एक रात और मुसाफिर के लिए तीन रातें मुअक्कत है और मुहद्दद है। तीसरा फ़र्क है कि अगर जबीरा अपनी जगह से हट जाए तो मसा बातिल नहीं होता है, मगर मौज़ों से अगर पाँव निकल जाए, चाहे बगैर इरादे के निकल जाए, तब भी उसका मसा बातिल हो जाएगा। जबीरा अगर अपनी जगह से हट जाए तो मसा बातिल नहीं होता है, लेकिन मोज़ा अगर निकल गया तो बगैर इरादे के चाहे निकले, मसा बातिल हो जाता है, उसे दोबारा मसा करना लाजिम होगा। चौथा फ़र्क है अगर जबीरा सेहत की वजह से गिर जाए, यानी ज़ख्मों के अच्छा होकर गिरे, होने से गिरे, तो सिर्फ उस मकाम का धोना लाजिम होगा जहाँ पर पट्टी और एसाबा बांधी, दूसरे मकाम का धोना लाजिम नहीं। लेकिन अगर एक मोज़ा उतार ले कोई तो दूसरे पाँव का धोना भी लाजिम हो जाता है, क्योंकि एक ही फरीज़े में और मकाम में गसल और मसा को जमा नहीं किया जाता है। हम ये बात पढ़ चुके हैं। ये चारों सूरतें शारे रहमतुल्लाह अलैह ने बयान की है। हम इसको मिलाते हैं इबारत से, पहला फ़र्क को बयान किया अन्नहु यजूज़ु अला हदसिन से, दूसरा फ़र्क को बयान किया वला युक़द्दरु लहु मुद्दतुन के मसा अल जबीरा की कोई मुद्दत तय नहीं है, और तीसरा फ़र्क को बयान किया वइज़ा सक़तत ला अन बुरइन के जब पट्टी ज़ख्म अच्छा हुए बगैर गिर जाए तो ला यबतुलु तब भी मसा बातिल नहीं होता जबीरा का, वइन सक़तत अन बुरइन यजीबु ग़स्लु ज़ालिकल मौज़ई ख़ासतन। यहाँ से चौथा फ़र्क को बयान किया कि अगर ज़ख्मों से जबीरा ज़ख्म अच्छा होकर गिर जाए तो सिर्फ़ उसी मकाम का गसल और धोना लाजिम होता है जहाँ पर उसने जबीरा को या इसाबा को बांधा हो, जबकि एक मोज़ा उतार लेने की सूरत में दूसरे का भी गसल लाजिम हो जाता है। बिखिलाफ़ माइज़ा खला अहदन खुफ़ैन, बरखिलाफ़ उस सूरत के जब वो दो खुफ़ैन में से एक को उतार ले, हैसु यल्ज़मुहु गसलु रिजलैन, तो उस वक्त उसको दोनों पैरों का धोना लाजिम हो जाता है।
ये चार फुरूक तो शारे ने बयान फरमाते हैं, फरमाए हैं, इसके अलावा आपको और भी फुरूक हम बताते हैं। पांचवा फ़र्क है कि एक रिवायत के मुताबिक जबीरा पर मसा के बगैर भी नमाज सही हो जाती है। अगर किसी ने जबीरा पर मसा किया ही नहीं और नमाज पढ़ लिया, एक रिवायत है, इत्तेफाक नहीं है, मगर मोज़े पर मसा के बगैर नमाज दुरुस्त तो बिल्कुल नहीं होंगी। छठा फ़र्क है जबीरा पर मसा मुहदिस और जुनूबी, हदस असगर वाला और हदस अकबर वाला दोनों के लिए जायज़ है, जबकि मोज़े पर मसा सिर्फ मुहदिस के लिए जायज़ है, जुनूबी के लिए नहीं। सातवा फ़र्क ये है, एक रिवायत के मुताबिक जबीरा पर मसा में इस्तियाब शर्त है, जैसा कि अभी हमने पढ़ा इमाम हसन इब्ने ज़ियाद की रिवायत जो इमाम अबू हनीफा से मरवी है, उसके मुताबिक मसा अल जबीरा में इस्तियाब शर्त है, मगर मोज़े पर मसा में इस्तियाब शर्त नहीं है। मोज़े खुफ़ैन पर मसा के सिलसिले में इस्तियाब शर्त नहीं है, जैसा कि हमने फ़र्ज़ और मिकदार पढ़ी थी, हाथ की पैर की छोटी तीन उंगलियों के मिकदार के बराबर फ़र्ज है। आठवां फ़र्क है जबीरा पर मसा में बिल इत्तेफाक नियत शर्त नहीं, मगर मोज़े पर मसा में एक रिवायत के मुताबिक नियत शर्त है, क्योंकि जो हजरत वज़ू में नियत को शर्त करार देते हैं, जैसे कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, खुफ़ैन पर मसा चूँकि उसका एक जुज़ है, उन हजरात के नज़दीक नियत यहाँ भी शर्त होंगी। नौवां फ़र्क है एक पाव के जबीरा पर मसा करना और दूसरे पाव को धोना, यानी दोनों को जमा करना जायज़ है, जबकि अभी हमने पढ़ा कि मोज़े के मसा में ऐसा जायज़ नहीं है, यानी एक ही फरीज़े में गसल और मसा को जमा नहीं कर सकते हैं। और दसवां फ़र्क है कि जबीरा पर मसा जायज़ है चाहे पाव के अलावा दूसरी जगह पर हो, यानी ज़ख्मों बदन के किसी और हिस्से पर हो पाव के अलावा, और वहाँ पट्टी और ऐसाबा बांधी हो तो उस पर भी मसा कर सकता है, जबकि मोज़े पर मसा में पाव का मोज़ा शर्त है, दूसरे किसी भी मोज़ों पर मसा करना जायज़ नहीं है, जैसे कि हाथ के दस्ताने हैं वगैरह। उनके अलावा और भी बहुत सी सूरतें फ़र्कों की हो सकती है, जिनमें इन दोनों के मसा के दरमियान फ़र्कों को बयान किया गया है। अल्लाह ताला हमें इस मुकम्मल बाब को समझने की, उसके मुताला की और असबाक को जो है पढ़ने की सुनने की अल्लाह तौफीक बख्शे, और अल्लाह हमें कामयाबी से हमकिनार फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.